तुम सिर्फ 5 महीने दूर हो अपने उस सपने भरी जिंदगी से जहां पे तुम्हारे पास सब कुछ होगा। और जरा सोचो कि ये गारंटीड है कि तुम अगले 5 महीने में अपनी वो लाइफस्टाइल अचीव कर सकते हो, अपने गोल, अपने सपने अचीव कर सकते हो। ये गारंटीड है सिर्फ 5 महीने। फेल हो ही नहीं सकते, बस 5 महीने काम करना है। किसी भी एक नीश को पकड़ के उसमें बेस्ट बनने में सिर्फ 1000 घंटे लगते हैं। दिन के 8 घंटे देके 4 महीनों में उस नीश का, उस स्किल का सब कुछ जान सकते हो।